नमस्कार प्यारे व्यूवर्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्दी इंडियन किचन में। आज मैं आप लोगों के साथ सर्दी, खांसी, जुकाम और हल्के फुल्के बुखार को भगाने के लिए एक काढ़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है, लेकिन बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत फायदा करता है। क्योंकि आजकल आप लोग देख रहे हैं कि मौसम चेंज हो रहा है, गर्मी से सर्दी आ रही है, फिर सर्दी से गर्मी आती है, तो नॉर्मली हमें ये प्रॉब्लम होती ही है कि खांसी और जुकाम हमें बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं और बच्चों को खासकर ये दिक्कत हो जाती है। तो आप 5 साल से ऊपर के बच्चों को भी दे सकते हैं और साथ में किसी भी बड़े को भी दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और इजी रेसिपी है, बहुत ही इफेक्टिव है। अगर एक बार आपने पी लिया इसको काढ़े को बना करके, तो पहली बार में ही आपको कम से कम 50 से 60% आपको इसमें आराम मिल जाएगा। और अगर 2-3 बार आप इसे पी लेते हैं तो ये बहुत ही ज्यादा बेनिफिट्स देगा आपको। आपके बुखार को भी बहुत कम कर देगा, यानी कि जैसे थोड़ा बहुत बुखार खांसी जुकाम की वजह से हो जाता है तो उसको भी कम करने का काम करेगा। साथ में इंस्टेंट आराम देगा आपके गले को। जो खुजली गले में हो जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है, बार बार खांसी आती रहती है या फिर गले में बलगम जम जाता है, तो वो सब चीजों के लिए ये एक काढ़ा बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। ये देखिए, सबसे पहले मैंने एक पैन को गैस के ऊपर रख दिया है और इसके अंदर हमें डाल देना है 1 गिलास पानी। इस काढ़े को बनाना बहुत ही आसान है लेकिन बहुत इफेक्टिव है, एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। तो पानी को पहले हल्का सा हम गर्म होने देंगे। ये देखिए, पानी जो है हल्का सा गर्म हो गया है। तो सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर हमें डालना है वो है जीरा। 1 चम्मच जीरा मैंने यहाँ पर लिया है। जीरा जो है आपके कफ को दूर करने का काम करता है, गले को ठीक करने का काम करता है। और जीरे का नाप मैंने नॉर्मल जो रेगुलर चम्मच हम घर में यूज करते हैं उसी से इसका नाप लिया है। तो 1 गिलास पानी में आपने डाल देना है सबसे पहले जीरा। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ, मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको कद्दूकस कर लिया है। और 3 से 4 काली मिर्च और 4 से 5 लौंग को मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है इमामदस्ते में। इनको क्रश करके ही डालें ताकि ये अच्छे से इन्फ्यूज हो सके। पैन में डाल देंगे इनको। और अब इसके अंदर डाल रही हूं मैं 6 से 7 मैंने तुलसी के पत्ते लिए थे, लेकिन पत्तों को मैंने थोड़ा डंडी के साथ लिया था। आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत डंडी इसमें दिखाई दे रहा है, सिर्फ पत्ते नहीं लिए हैं, डंडी के साथ पत्तों को लिया है और उनको हल्का सा क्रश कर लिया है इमामदस्ते में। इनको भी इसी तरीके से इसमें डाल देंगे। तुलसी बहुत ज्यादा बेनिफिट्स देती है आपको, किसी भी तरह के फीवर को या किसी भी तरह की बीमारी को आपसे दूर भगाती है। अब मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ 1 छोटा टुकड़ा मैंने लिया है ये मुलेठी का। आप सभी को पता है कि मुलेठी जो है गले के किसी भी इन्फेक्शन को दूर करने का काम करती है। अगर जुकाम की वजह से आपका गला बंद हो गया है या आवाज नहीं निकल रही है, बार बार गले में दर्द हो रहा है, तो मुलेठी बहुत जरूरी है, इसको स्किप ना करें। तो 1 छोटा टुकड़ा मैंने मुलेठी का लिया है, इसको इसमें डाल देंगे। सारी चीजों को अच्छे से मिला दें। सिर्फ 5 मिनट में आप इस काढ़े को बना करके तैयार कर सकते हैं, लेकिन अगर इस तरीके से बना करके एक बार आपने काढ़ा पी लिया तो आपको बहुत बेनिफिट्स देगा। और अगर आपको बेनिफिट देता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि मेरे घर में जब किसी को भी कुछ भी खांसी या जुकाम होता है मैं इसी को यूज करती हूँ और बहुत बेनिफिट्स देता है। तो आपको किस तरीके से बेनिफिट देता है वो मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो इसको हल्का सा धीमी आंच पर हम पकने देंगे 3 से 4 मिनट के लिए, ताकि अच्छे से जितनी भी चीजें हैं वो इन्फ्यूज हो सकें। और तब मैं आपको बताऊंगी कि इसको लेना कैसे है, कितनी क्वांटिटी और किस तरीके से लेना है। ये देखिए, लगभग 3 से 4 मिनट मैंने इसको अच्छे से पका लिया है और आप देख सकते हैं कि जितने भी इंग्रेडिएंट्स हमने इसके अंदर डाले थे वो काफी अच्छे से इन्फ्यूज हो गए हैं बिल्कुल काढ़े के अंदर। और बहुत ही बढ़िया कलर इसका हो गया है, बहुत अच्छा होता है पीने में। बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कि आप ब्लैक टी पीते हैं, बिल्कुल उस तरीके का। तो ये काफी इन्फ्यूज हो गया है सब कुछ। गैस के फ्लेम को आपने बंद कर देना है अब। और अब हम इसको एक बर्तन में छान लेंगे। ये देखिए, मैं इसको एक कप में छान रही हूँ, इसको छान कर ही पिए इस तरीके से। ये जो बचा हुआ हिस्सा रह गया है इसको आप बिल्कुल भी फेंके ना, क्योंकि इसमें आप थोड़े से तुलसी के पत्ते डालकर और थोड़ा सा अदरक डालकर फिर से एक बार काढ़ा बना सकते हैं। तो इसको बिल्कुल भी फेंके ना, इसको एक साइड कर दें। और ये देखिए, 1 कप हमारा पूरा काढ़ा ये बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसको कैसे लेना है, ये अभी इसका टेस्ट जो है हो सकता है आपको थोड़ा बहुत कड़वा लगे या बच्चे ना पीना पसंद करें, तो इसके लिए आप इसके अंदर डाल दें थोड़ा सा शहद। 2 छोटी चम्मच शहद मैं इसमें डाल रही हूँ, लेकिन डालेंगे आप तभी जब ये थोड़ा गर्म होता है, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए शहद इसके अंदर। और अगर आपके पास शहद नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं, क्योंकि गुड़ भी बहुत बेनिफिशियल होता है गले में और किसी भी तरह की बीमारी में काफी बेनिफिट्स देता है, बहुत हेल्दी होता है। तो आप शहद की जगह अगर नहीं है शहद आपके पास तो गुड़ भी डाल सकते हैं आप इसमें। अच्छे से मिक्स कर दें
और अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको लेना कैसे है। इसको लेने का जो सही तरीका है वो यही है कि जब आप रात को खाना खाने के बाद सोने के लिए जाते हैं तो सोने से जस्ट पहले आपको इसको लेना है। सिप सिप करके हल्का गुनगुना गुनगुना जैसे गले में राहत दे उस तरीके से आपको इसको पीना है। जितना आप सह सके, जितना गर्म आप पी सकें, क्योंकि गर्म पीने से ही आपको फायदा मिलेगा। तो जितना गर्म आप सह सकें और पी सकें तो उतना गर्म गर्म सिप कर करके आपको इसको पीना है। लेकिन अगर आपके गले में ज्यादा दिक्कत है, आपको ज्यादा प्रॉब्लम है, तो सुबह उठते हैं तो खाली पेट भी आप इसको ले सकते हैं। लेकिन सबसे ज्यादा बेनिफिट्स ये तभी करता है कि जैसे आपको दिक्कत हो रही है या आपको लग रहा है कि आपको फीवर आने वाला है या जुकाम या खांसी होने वाला है, तो उस टाइम पर आप इसको रात में एक बार लेकर के सो जाएं। सुबह तक आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और अगर आपको लग रहा है आपको थोड़ा बहुत फीवर आने वाला है या फीवर आ सकता है, तो वो भी नहीं आएगा, क्योंकि इसके अंदर जितनी भी चीजें हमने डाली हैं सारी बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल हैं, बहुत ही ज्यादा हेल्दी है। तो अगर इस बार सर्दियों में आपको थोड़ी सी भी खांसी जुकाम का असर दिखाई दे तो इसे जरूर बना के पीजिएगा। एक बार पीने के बाद ही आपको बहुत ज्यादा राहत मिलेगी। अगर मेरी ये रेसिपी काढ़े की आपको पसंद आई हो, आपको यूजफुल लगी हो, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल बटन को जरूर दबाएं ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय बाय।